ये देखिए दोस्तों, 4 बकरी और 1 बकरा यानी कि ब्रीडर। और ये देखिए 24 घंटे में उन्होंने इतना मेगनी किया हुआ है। और इस मेगनी का हमने वज़न किया है। ये मेगनी टोटल 6 किलो है, आप देख सकते हैं 6 किलो मेगनी है। और मेगनी को आप सेव करें, अगर आप घनत्व में बकरी पालन कर रहे हैं तो बकरी की मेगनी को सुरक्षित रखें और उसे पैसे कमाएं। पैसे कैसे कमा सकते हैं, हमारे चैनल पर मेगनी से खाद कैसे बनाएं और मेगनी को मार्केट में कैसे बेचें, लॉन्ग वीडियो सेक्शन में जा कर के आप देख सकते हैं किस तरीक़ा से आपको क्या करना है, पूरा डिटेल में बताया गया है। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल बनाया, चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।